नूरी वाटरफॉल तक पहुंचने के लिए आपको बहुत सारे गांव से गुजरना पड़ेगा और सबसे मज़े की बात है कि हर एक गांव जो है उसके अंदर अपनी ही खूबसूरती बसी हुई है। हर एक गांव में आपको एक हसीन नज़ारा मिलेगा। हसीन नज़ारे का कहने का मतलब यह है कि हर एक गांव जो है या तो वो पहाड़ों के दरमियान में है या तो वो पहाड़ों के ऊपर है। दिलकश मनाज़र दिखाई देंगे आपको, खूबसूरत नज़ारा आपको दिखाई देगा नूरी वाटरफॉल तक पहुँचने के लिए।